राम राम भाई सभी को। आज है मेरे 75 फाइट का 131वां दिन। तो मैं सारे जरूरी प्रक्रिया करके मैंने पहले वर्कआउट में किया जंपिंग जैक, फिर देसी बैठक, फिर चेस्ट किए 2 एक्सरसाइज किया, फिर दंड और सपाटे मारे और पुशअप्स और डायमंड पुशअप्स किया और हनुमान दंड मारे और देसी मैट बिछाकर मैंने किया एब्स के सारे एक्सरसाइज और वर्कआउट कर दिया खत्म। फिर मैं चलाया घर और नहा करके मैंने खाया रोटी, फिर पानी पिया और शाम को दूसरे वर्कआउट में किया रनिंग, फिर स्ट्रेचिंग किया, वार्म अप किया और तरह तरह की एक्सरसाइज किया और वर्कआउट कर दिया खत्म। और आज हमने गीता में पढ़ा, पूर्व में व्यतीत हुए और वर्तमान में स्थित तथा आगे होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूँ। फिर रात को रोटी खाया, पानी का टास्क, फिर मैं चला गया 5वें रूल पे और ये रही आज की सेल्फी। आज के सारे टास्क